नागपूर जिल्ह्यातील पारशिणी तालुक्यात वाढत्या वन्य प्राण्यांच्या हल्ल्यांविरोधात वनविभाग कोणतंही पाऊल उचलत नाहीये यामुळे छत्रपती शिवाजी महाराज चौकात रास्ता रोको आंदोलन करण्यात आलं यात रामटेकचे बर्वे यांनी उत्स्फूर्त सहभाग घेतला व रामटेक तालुक्यात वाघाचे हल्ले सातत्याने वाढत असून वन विभागाच्या कारवाईचा कोणताही परिणाम होत नाही या समस्येवर पारशिवनी काँग्रेस कमिटीच्या बॅनर खाली आंदोलन करण्यात आलं यात जिल्हा काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र मुळक पर्यटक मित्र चंद्रपाल चौकसे जिल्हा परिषदेच्या माजी अध्यक्षा रश्मी बर्वे प्रहार जनशक्ती पक्षाचे रमेश कारेमोरे राजकुमार कुसुंबे पार्श्वनी अध्यक्षा मंगला निंबोणे यांच्यासह विविध मान्यवर यावेळेस उपस्थित होते पार्श्वनी पंचायत समिती इथे वारंवार वाघामुळे जे पाळीव प्राणी आहे ज्यामध्ये बकरी वाघ तर मागील तेवीस चोवीसमध्ये मध्ये कमीत कमी अठ्ठ्याहत्तर आणि यावर्षी एकोणपन्नास अशा गायी आणि बकरींना वाघांनी नुकसान केलेलं आहे पण खूप मोठी म्हणजे दुर्दैवाची गोष्ट अशी आहे की आधी वाघाचा हल्ला हा फक्त प्राण्यावरच होत होता पण आता यावर्षी अंबाझरी परसुरीपेठ इथे मान माणसांवर पण हल्ला केलेला आहे शेतात पण आता लोकांमध्ये भीतीचं वातावरण असं निर्माण झालेलं आहे की मॅडम आम्ही घरी नसताना वाघ आमच्या दारापर्यंत आलेला आला होता आणि आमचे छोटे छोटे मुलं असतात घरी तर मग आमच्या सुरक्षेची जिम्मेदारी कोई तो हा खूब मोटा प्रश्न समोर उपस्थित है तो मु सरकार ने ये पर का ठोस निर्णय घे आपको मालूम है पार्शिनी तालुका में रामटेक तालुका में पिछले तीन चार पाँच महीने से साल भर से कम से कम दस के ऊपर लोगों की जान शेर के हमले में गई है और उसके वजह से सिर्फ उसको मुआवजा देके के मोकड़ा कर देना और शेरों को मोकाट घूमने देने का और रोज़ उसने हमला करने का कभी जानवर पे हमला करना कभी इंसानों पे हमला करना इतनी विचित्र घटनाएं हमारे एरिया में हो रही है जिसमें शव बहुत से लोगों की जाने जा रही है ये रोकना चाहिए इसके लिए आंदोलन किया गया था और इस इसकी तीव्रता ए में बैठे हुए मंत्रालय में बैठे हुए मंत्रालय मंत्री तक पहुंचना चाहिए कि इतना बड़ा संकट ये भाग में निर्माण हुआ है उसके लिए आंदोलन किया गया था टाइगर अटैक का प्र, प्रकरण ही अपने यहाँ पे हमारे यहाँ पे फॉरेस्ट होने की वजह से जंगल होने की वजह से यहाँ पे होते रहता है लेकिन कभी साल में दो साल में ये घटना घटती थी लेकिन अभी पिछले दो महीने में चौदह लोगों की जाने गई है और ये डेली आपको सुनाया जाएगा कि टाइगर ने इस जानवर को अटैक किया या व्यक्ति पे किया इसलिए आंदोलन किया गया है कि ताकि ये समस्या जो जो हमारे यहाँ के लोग झूंझ रहे हैं इनकी ये समस्या दूर की जाए इसके उपलक्ष्य में हमने मीटिंग कॉल किया था डी एफ ओ जिलाधिकारी इन्होंने हमको आश्वस्त किया था कि बाईस तारीख को मीटिंग लेंगे बाईस का चौबीस किया लेकिन चौबीस तारीख को मंत्री महोदय आप फिल्म सिटी की जगह देखने के लिए आ रहे हैं उसी में एक मुद्दा डाल दिया गया इसलिए हम लोग इस आंदोलन के माध्यम से प्रशासन को और शासन को बताना चाहते हैं कि हम सीरियस हैं आप भी सीरियस हो जाओ अन्यथा आप नतीजे के लिए तैयार हो